हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मेरी कार की थर्ड सर्विसिंग हुई है, तो ऑयल चेंज, एयर फिल्टर चेंज हुआ है। तो इसके बाद आप आइडल में साउंड सुन सकते हैं कार का कितना है। अभी एक्चुअली इंजन वार्म अप हो रहा है, तो देख सकते हैं आप 1000 के आसपास था अभी, अब नीचे उतर रहा है धीरे धीरे, ये उतर गया। तो अब आइडल में आप साउंड सुन सकते हैं कार का कितना है। थोड़ा सा इंप्रूव हुआ है साउंड ऑयल चेंज के बाद, तो आप सुन सकते हैं। तो 2000 आरपीएम तक भी मैं आपको ड्राइव करके दिखा दिया। इंजन थोड़ा और स्मूथ हो चुका है, गियर शिफ्टिंग तो स्मूथ है इस कार की। तो एक चीज और मैं बताना चाहता हूँ, आज मैं अपडेट करा इंफोटेनमेंट का भी तो उसमें टीडीएस पैरामीटराइजेशन वो लोग अभी भी नहीं कर पा रहे हैं। तो जो इसमें वॉट 3 वर्ड्स वाला फीचर था मेरे कार में, वो भी हट गया है। देख सकते हैं आप, कहीं भी नहीं है ना ड्राइव नेक्स्ट ना डूडल। तो वो उन्होंने हारमन से बात किया, तो उन्होंने बोला कि 15.22 वर्जन रिलीज होने वाला है अभी टेस्टिंग में, तो उसमें शायद आ जाएगा बोल रहे हैं। इसमें भी शायद ही है, तो लेट्स सी गाइस। मेरे शोरूम वाले तो कर ही नहीं पा रहे, जो नियर शोरूम है मेरा। सो ही था गाइस, जिसमें आपको आइडल में साउंड सुना था इंजन का। मुझे लगा थोड़ा स्मूथ हो चुका है साउंड इंजन का। तो गाइस यही था वीडियो, इसको एंड करते हैं।